आजिर प्रसंग कफ सिरप को सावधान मनीष को श्रेष्ठ जीव भाव में बुद्धि विवेक और ज्ञान देकी भगवान पठेइथिले। आज भगवान भी निजको धिक्कार करुथिबे एइथिपाई जे जो श्रेष्ठ जीव को से सृष्टि करथिले तांकर ए सुंदर सृष्टि को से किभଳି भाव में विकृत करुछि। केबे भाबी नथिबे जे छोटो छुआ निष्पाप कण शिशुंकर औषध रे विष मिसैवा भली काम करिबो ए मनीष। कि धंदा चली कि गोलक धंदा भितरे रोगी माने फसुछंती एवं तांकर परिवार जो माँ माने अनेक व्रत बार ओषा उपवास करिकी निज छुआंकर मंगल कामना करुथिबे आ रोगरु केमती मुक्त हब चिंता करुथिबे से माँ माने आज बिलापुछंती। से माँ माने आज कांदुछंती से शिशु मानकर मृत्यु परे आ चिंता करुछंती। ना सरकार ना व्यवस्था सबु केही भी तांको पिला को बंचै पारुनाहांती। शिशु मड़क घटना परे कफ सिरप को पी शिशु मड़क घटना परे वर्तमान समय केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय चेता पशुची मार्गदर्शिका जारी होउची। आउ 2 वर्षरु कम बयसर पिलांकु कफ सिरप दबा उचित नुहे एवं 5 वर्षरु कम बयसर पिलांकु मध्य कफ सिरप नदेले भल ए कथा कहा जाउची। किंतु एबे जेतबेले सुप्रीम कोर्ट रे मामला पहुंचुची सीबीआई तदंत दाबी होउची। अवसर प्राप्त विचारपति तत्वावधान रे ये पूरा घटनार तदंत पई दाबी होउची। सेतबेले ये पूरा घटनार चेर गोटिए पर गोटिए राज्य को केमती माड़ीची ताकु नै कि तथ्य सामना को आसुची। संपृक्त कफ सिरप को बैन करा जाउची। तळ दिन रे जदि आपण देखिबे आफ्रिकीय राष्ट्र रे 70 जनकर मृत्यु होइतिला एई भारतीय औषध पीकी। आ सेतबेले मध्य ता परवर्ती समय तदंत कमिटी गठन होइतिला किंतु फलाफल कौन आसिला ताकु नै कि केही भी जानि नांती। ए सब भितरे पुणी थरे जेतबेले एमिति किछि घटना घटुछि भारतर छवि तो खराब होउछि। जेतबेले औषध रप्तानीकारी देश भितरे आमे मध्य गोटे बड़ भूमिका निभाउछे सेतबेले आमर गति कुआड़े ये प्रश्न आसुछि। जो बड़ प्रश्न गुड़िक आपनक सामने मु रखिया पई चाहिबी से प्रश्न होउछि जे भाग्य और भगवान भरोसा रे वर्तमान समय रोगी अछंती। से क्वेश्चन गुड़िक आपनक सामने टिके रखिबा जे भाग्य और भगवान भरोसा रे रोगी वर्तमान समय अछंती कि भारत वर्ष रे। एवं द्वितीय प्रश्न औषधर गुण एवं मान सहित केते दिन एमती सांघातिक खेल चलीथिबो। औषधर मान एवं गुण सहित सांघातिक खेल एमती केते दिन चलिबो से प्रश्न मध्य समस्ते पचारुछंती। एठी मधुचंद्रिका स्पष्ट भाव में दिशुनी कि जल जल होगी देखा जाउनी कि जो माने औषध नियंत्रक रहिचंती जो माने औषध कंपनी रहिचंती एठी गोटे बड़ राकेट काम करुछि कि बड़ कथा सामना को आसुछि। आ एते संख्यक शिशुर मृत्यु परे स्वास्थ्य मंत्रालय चेता पसिला। आगुर स्वास्थ्य मंत्रालय कोठी सोइथिला ए प्रश्न मध्य समस्त पचारुछंती। एवं नुआ गाइडलाइन को नहीं डाक्तरी पाठ्यक्रम रे स्पष्ट निर्देश अच्छी कि बा जो 2 वर्षरु कम शिशु को कफ सिरप देवार मना करा जाउची 5 वर्षरु कम शिशु को कफ सिरप देवा उचित नुहे। एथिरे पाठ्यक्रम रे अच्छी कि फार्माकोलॉजी रे अच्छी कि एवं जदि उल्लेख रहिछि ताहाले डाक्टर माने पूर्वरु काश औषध पई केमति परामर्श दउथिले एवं जदि नुहे ताहाले प्रकृति रे पाठ्यक्रम रे संशोधन रो आवश्यकता रहिछि कि। एवं सबटु बड़ कथा होउछि ना ये परिस्थितिर गंभीरता को देखिकि स्वास्थ्य मंत्रालय एभली निष्पत्ति नउछि। उत्तेजना को प्रशमित करबा पई एहा एक कौशल की एवं एथिरे कठोर कार्यानुष्ठान आवश्यकता नहीं कि आईन कानून गला बाट देखि किछि अभियुक्त खसी जाउ नाहंती कि एवं भारतर छवि विदेश रे खराब होनी कि ये बड़ा प्रश्न दर्शक बंधु सामना को आसुछि। चर्चा में करबा पूरा प्रसंग रे मो सहित डॉक्टर जानकी वल्लभ प्रधान अछंती शिशु रोग विशेषज्ञ से आम सहित जोड़ी हेबे। प्रशांत महापात्र जे रहिचंती सेक्रेटरी ड्रगिस्ट एसोसिएशन ओडिशा तांको प्रथमे स्वागत करिवि। प्रशांत बाबू ये प्रकृति रे की खेल चली ये केमिति संभव होउछि एवं ये संभव पछर जो माने खलनायक रहिचंती से माने प्रकृति रे किए आपण माने समस्त बदनाम होउचंती। ना नहीं आपन प्रश्नटा तो ठीक किंतु मु एट कथा कहि रखिबी ए कफ सिरप जनित मृत्यु ओडिशा रे हेइनी केबे भी प्रथम कथा। द्वितीय कथा 2 वर्षरु कम शिशु को औषध कफ सिरप ओडिशा रे प्रेस्क्रिप्शन हुएनी कि बा बिक्री हुएनी। जोटी बड़ बड़ लोक को बा अडल्ट को कफ सिरप दिया जाए सेटा भी डाक्तर प्रेस्क्रिप्शन ने दिया जाए बिना डाक्तर प्रेस्क्रिप्शन। आम तो कोडिन सिरप ओडिशा रे बंद कर देछु 10 वर्ष हो गलानी। आपण देखंतु जोटा को इंडिया रे हाईएस्ट रैंकिंग सेल अछि कोरेक्स कोंतु फेसिलिटी कोंतु आपण ओडिशा रे गोटिए भी बोतल पाइबेनी। आम टोटली सेल बंद कर देछु एवं अन्य किछि कंपनी रो काश औषध जो कफ सिरप अछि ता केवल डॉक्टर को प्रेस्क्रिप्शन ही बिक्री हुए। ये जो बर्तमान खोलताड़ चली यहाँ अन्य राज्य रे से गोटे कोल्डारिप सिरप पीकी किछि लोक मृत्युवरण करछथि ता पय खोलताड़ चली। मु सेही सब पूरा भारत वर्षर कथा कहूची
जे केमिति संभव होउछि गला बाट प्रकृति रे कोन आपण देखुछंती औषध कंपनी ये मारात्मक जिंस को केमिति मिसौछि जो आमे कथा होउछे डाई एथिलीन ग्लाइकल कथा कहंतु बा एथिलीन ग्लाइकल ये केमिति मिसुछि तो केमिति मिसिछि तो आमे कहि परिबोनी किंतु जदि एटा गोटे मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट सेही कंपनी वर्ष वर्ष धरी कोल्ड ड्रिंक तैयारी करथला बिक्री होउतला तेणु किछि तो केबे मिसाफ हेई नथिला गोटे थर किछि मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट हेइछि एवं सेटा जो दिन जना पड़छि सेही दिन टू आमे टोटली माल सीजर कर दैछु बा गोटिए बोतल आपण कोठी पाइबेनी किंतु आपण मानक पाखरे स्कोप अछि कि ए अडल्ट्रेशन गुडी को धरिबा पई बा जो विष मिसा जाउछि आमे समस्त कहूचे आपण मानक पाखरे स्कोप अछि कि किछि किछि स्कोप नै एब्सोल्युटली किछि स्कोप नै आमे जानिबार एटा मिसाफ हेला पर जना पड़िबो जे बैचटा भूल अछि अच्छा किंतु आमे देखुछु अनेक समय नकली औषध आसुची तळ दिन रे आमे देखुतुलु ब्लड प्रेशर मेडिसिन को नेकी ओडिसा रे केमती मध्य चर्चा हेतिला एवं आपण माने भिन्न भिन्न समय खबर मध्य जातीय स्तर रे देखुछंती आपण मानकर रोल प्रकृति रे कोन जो माने ड्रगिस्ट रहिचंती केमिस्ट रहिचंती समानकर रोल कोन विशेष भाव देखुछंती आपण आगे देखो औषधर मान निर्धारण करिवार क्षमता आम पाखे ना बा कैपेसिटी भी ना जितेबाला जना पड़ा टेलमा गोटे स्पोरियस बाहरला जना पड़ा एवं से दिन आम निष्पत्ति नहीं जे बाहर राज्य आम माल आणबुनी एवं आपड़ देखूँ ता परठू ओडिशा रे नकली औषध आसवा बंद हो जाइए आम नियरेस्ट स्टेट रु माल ओडिशा को किणवा टोटाली बंद कर देइछु किंतु किए से तेणु आउ नकली औषध ओडिशा रे केबे बाहरिबो ए अडल्ट्रेशन को अनुमति दउछंती जेतबेले एथिलीन ग्लाइकल मिसुची डाई एथिलीन ग्लाइकल मिसुची समान को तो गोटे किए ग्रीन सिग्नल दउथबे जो औषध नियंत्रक रहिचंती तार मान तो प्रथमे जांच होथबो ना समान कर ना मान मान जांच होची लॉस लाइसेंस से माने एई गोटे मानर औषध तैयारी करियो बोली से माने परमिशन नउचंती लाइसेंस नउचंती नेला पर तैयारी करचंती सब्सिक्वेंटली अच्छा सब्सिक्वेंटली जदी गोटे बैच रे किछि मिसाफ हैला मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट हैला ताकू एक्चुअली बैच वाइज टेस्टिंग हेई कि सेटा मार्केट को आसिया कथा अच्छा तेणु एटू सिंपल कथा होची जो बैचटा मार्केट को आसीची से बैच रे टेस्टिंग हेइनी बा तांकर ओन लैबोरेटरी टेस्टिंग करी ओके रिपोर्ट देइचंती किंतु सिस्टम होची प्रति बैच मैन्युफैक्चरिंग हला पर टेस्टिंग हबो टेस्टिंग हला पर मार्केटिंग हबो तेणु मार्केटिंग आसिया पूर्व ए बैचटा टेस्टिंग हेइनी बा किछि रॉन्गली टेस्टिंग रिपोर्ट आछि तापर मार्केट को आछि किछि असाधु लोक एमती करिसंती बोली आपण देखंती कि बा एमानकर फायदा कोन जदी आपण ए डाइएथिलीन ग्लाइकल मिसै देबे बा एथिलीन ग्लाइकल सेथरे मिसै देबे कोन प्रकृति रे फायदा समानकर बहुत टंका लाभ कर जिवे एया कारण ना कोन ना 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 किछि बहुत टंका लाभ करिवेनी बा एथरे किछि कहार व्यवसाय रे किछि लाभ नाही एटा किछि गोटे मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट हेछि बा रॉ मटेरियल डिफेक्टिव हेछि एथरे लाभ कहार किछि होबार नाही काहे कि सुनतु हमर परचेज रेट बिक्री रेट फिक्स्ड बाय द गवर्नमेंट ड्रग्स प्राइस कंट्रोल अनुसार फिक्स्ड अछि तेणु टंकाटा कहार अधिक लाभ होबार नाही तेणु एटा दिस इज एक्चुअली मैनमेड मिस्टेक और अनइंटेंशनल मिस्टेक सेटा केवल इनक्वायरी हेले जाना पड़ियो सर आपण कहउचंती एटा गोटे अनइंटेंशनल मिस्टेक जे एथिरे कहार कोनोसी उद्देश्य नथिला किंतु एते लोक जीवन चली गला एते पिलांक आपण ले मैन हिसाब रे चिंता करू नांती जणे लोक अधिका क्वांटिटी रे गोटे रॉ मटेरियल मिसेबो काई की एते लाभ कोन अछि लाभ किछि नाही किछि असाधु लोक मार्केट रे हुए तो कहार छवि खराब करिया पई चेष्टा करि परंती एवं किछि लोकन को मारि दवा पई भी चेष्टा करंती एमती आपण अनेक समय देखिचंती ह्यूमन बॉम्ब हे कि लोक भी मारि दउ छथि समान आपण देखंतु केवल जतेबेला किछि खळपरती लोक ए सब काम करंती सेतेबेला गोटे ब्रांड लीडर बा हाई सेलिंग आइटम वर करंती ओके कोल्ड ड्रिंक सिर्फ गोटे हाई सेलिंग आइटम नुहो ओके सेशन कंपनी इंडिया रा टॉप 500 कंपनी भीतर भी नाही तेणु ता पछर लागी जणे किए करथिबो ये एटा संदेह अमूल मु फेरुची आपन को निकट खूब शीघ्र आम सहित शिशु विशेषज्ञ मध्य जोड़ी हेबे चर्चा मध्य आगु को बढ़ेबा जे प्रकृति रे लाभ कोन जो माने ए काम कले लाभ प्रकृति रे कोन कले छोट छोट निष्पाप शिशुंकर जीवन चली गला कहार कोन प्रकृति रे फायदा हैला आम सहित जोड़ी होचंती डॉक्टर जानकी वल्लभ प्रधान जे जने शिशु रोग विशेषज्ञ सर आपन को स्वागत करूची आलोचना को सर स्वास्थ्य मंत्रालय एवं जो मार्गदर्शिका जारी करुछि जे 2 वर्षर पिलांकु बा ताठारु कम पिलांकु दियो नाही कफ सिरप एवं 5 वर्षरु कम पिलांकु नदवा उचित ये प्रकृति रे पाठ रे लिखा जाइछि जदि लिखा जाइछि आगरु केमती प्रकृति रे देवा को परामर्श दिया जाउथला ये मौलिक प्रश्न समस्तन को भितर अछि
नहीं आगु किसी गाइडलाइन नथिला आम जानूँ जे कफ सिरपटा गोटे भी गोटे हेल्पफुल हो पारे हार्मफुल हो पारे आम ये जो पाठ जो कौथा कहते गाइडलाइन गोटे आम देखुचे कौ रोग प्रति केते लोक आम सचेतन था इवेन डॉक्टर जो मैंने डायग्नोसिस केते परफेक्ट थाए गोटे रोग प्रति आम जो देखुचे गोटे कौन औषध दू तो औषधर कारण हूँ गोटे किसी लक्षण देखिक आम औषध दे था ताकू मात्राधिक मात्रा जदि बढ़ेवा कि तार साइड इफेक्ट न देखी आम दबा हूँ तो भयावह परिमाण हो पाए तो मत कहबार अच्छी ये गोटे कफ सिरपटा गोटे एमती किसी ना जे कफ सिरप गोटे बहुत खराब जिनसटा कि कफ सिरपर जोड़ा कंपोजिशन अच्छी आगुरी लोक जान ना कि डाक्तर मैंने जान ना औषध दौले तो यहाँ कह गले 1960 मसीह जब कह बर्तमान 60 वर्ष है से कफ सिरप भी चलुची जोड़ा हूँ कंपोजिशन जोड़ा थी एवं ऑल ऑफ सडन आम गोटे किसी इनसीडेंस है कमेंट करछुचे डाक्तर देदेला डाक्तर मारते कि कौन व्यवसायी गोटे बिजनेस आकार देदेला सेमती नुहे तो किसी कारण थाई कि आम जो कफ सिरप देता हूँ कफ सिरप हूँ दी प्रकार कफ जोड़ा कही था गोटे हूँ ड्राई कफ गोटे हूँ वेट कफ ड्राई कफ ने मैक्सिमम टाइम आम देखो कफ्स गुड़ा कौन होता है ना इरिटेबिलिटी जोड़ा होता है सिलियरी म्यूकोसिलियरी एक्शन जो होता है जोड़ा आम कफटा हूँ भल गोटे ड्राई कफटा जोड़ा कासिक पिलाटा कासी पड़ुची तो कफटा को बाहर करने चेष्टा कर कफ बाहर कर दे गोटे पिलाटा तार से परिमाण में तार रिफ्लेक्स अच्छी तो सेटा भल आज दिन में डॉक्टर प्रधान जो केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय मार्गदर्शिका जारी करुच्ची ये कौन ये उत्तेजना को प्रशमित करने करुच्ची आपन को लगुच जमी डॉक्टर को गिरफ कर कथा आप देखुंट डाक्तर सब भूल रहा बा ये पूरा घटना रे आपण को जगह देखुंट प्रकृत में से ही दोषी नहीं गोटे जो कौन जिनस हुए ना इंडिया सब जन को क्या धरिकी गिरफ कर गोटे करदे से सल्यूसन नुहे आम सल्यूसनटा कौन आम रूट कज को देखा पड़ो जे डाक्तर जोटा लिखुचे औषध सी जानी तार कंपोजिशन ता भीतर कौन गोटे मिसीगला ये आम देखुचे तार जो डाइथाइल ग्लिसरल जोटा गोटे टॉक्सिन थाए से आड होता डाक्तर केमती जानव जे सौदर कौन तार मिसी कौन होम देखुचे यार कंपोजिशन से अच्छी गोटे कफ सिरप 1 2 3 अच्छी आम से देदेलु जो डाक्तर देखो से भी भाविकी देखो गोटे गुड कज भावी गोटे पिलार दे था तो जब तापर देखिए से टॉक्सिन होता है मुझे धर गोटे पारासीटामोल आज लिखुची गोटे कंपोजिशन देखिए पारासीटामोल गोटे तार 650 दरकार कि 500 दरकार कि 250 दरकार मुझे दूसरी बट मुझे जानली कौटा सी औषधर कौन केते मात्रा रे आउ कौन जिनस मिसी तो आम कहबाटा सुविधा जे गोटे डाक्तरटा औषध देदेला गोटे पिलार जो जीवन पड़ेगा आम देखिलु से कंटामिनेसन से कंटामिनेसन डाक्तर केमती चेक कर जो आधार रे नुआ नुआ मेडिसिन को प्रेस्क्राइब करिथांती तो डाक्तर ज्ञात सार अनेक कथा थाए कि नहीं सर ना आम से देखुन आम कंपोजिशन देखुचे से औषधटा क्या दो धर मुझे कहली कफ सिरप 2 प्रकार कफ सिरप था गोटे वेट कफ था जोटा म्यूकोलाइटिक हो से देखुचे हाँ ये साल्बुटामोल अच्छी कि लिवर साल्बुटामोल अच्छी आम तार डोज कंपोजिशन देखिए से देखो हाँ ठीक अच्छे पिलापी एति डोज दरकार एति एमएल है ठीक है बट तार भितर कौन मिसी थी एक्सट्राटा से किसी लिखि न था ड्रग कंपनी जोड़ा लिखि नी तार कंपोजिशन सहित गोटे आडेड फ्लेवर कौन दिखाई से फ्लेवरटा केमती होते कौन परिमाण टाइम जब आम गुड़ाए देखुचे औषध दुकान जमी औषध थाए 100 प्रकार सेमती कफ सिरप भी 100 प्रकार मिलूँ मुझे डाक्तरटा लिखिली कफ सिरप जब मुझे जानी से कंपोजिशन ये जिनसटा अच्छी मुझे लिखिदेली बट जदि तार भेराइटी कौन ता सहित एडेड हिथियो सेटा केते क्वालिटेटिव आपण कहउचंती जहां लिखा जाउची भलो कंपनी जोडा थाए ब्रांड देखि के बिलीव कर जाउची अडल्ट्रेशन होउची बा मिसुची ताको आमे देखि पारनु किंतु एई कथाटी मु खाली आपण को पचारिया पई चाहिबी जे ये घटना रे डाक्टर को दोषी बोली कहा जाउची डाक्टर ए घटना रे मध्य गिरफ होउची।